الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور حاضرین مجلس اور حاضرین مسجد، رب ذوالجلال کا بے انتہا فضل و کرم ہے، اس کا شکر احسان ہے کہ پورے ایک مہینے کی عبادتوں کے بعد آج اس عید کے لیے اکٹھا ہونے کا اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو موقع عطا فرمایا ہے، اور جو یہاں نہیں آ سکے ہیں ان کو اپنے اپنے گھروں میں عید منانے کا اللہ تعالی نے موقع نصیب فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالی بڑا قدردان ہے، بندے جیسے بھی عمل کریں، اخلاص کے ساتھ کریں تو کمی کے ساتھ، کوتاہی کے ساتھ، ہر چھوٹے بڑے عمل کا بڑا قدردان اللہ تبارک و تعالی ہے. وہ اپنے بندوں کے چھوٹے سے چھوٹے اعمال کا حساب رکھتا ہے، اور ان کے حق سے بڑھ کر اللہ تبارک و تعالی انہیں نوازتا ہے. اللہ نے فرمایا، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ذرہ برابر بھی نیکی کر کے آؤ گے تو وہ اپنی نیکی تم میرے پاس ضرور پاؤ گے. یہ اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم ہے کہ ہم اور آپ عبادتیں کرتے ہیں، ہم اپنی عبادتوں کی کیفیت اچھی طرح جانتے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ ہم اپنی عبادتوں میں کس قدر زیادہ خلل کا شکار ہوتے ہیں، کس قدر کوتاہی ہمارے اندر ہوتی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم ہے کہ ہم اس کی نوازشیں اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں، اس کی رحمتیں، اس کی برکتیں ہم اور آپ اپنی زندگی کے اندر دیکھتے ہیں. اور آج پورے ایک مہینے تک جیسے کچھ ہم سے ہو سکا اپنے گھروں میں رہ کر عبادتیں کرنے کے بعد ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی کے پاس اس کی بڑائی بیان کرنے کے لیے اور اس کا اجر و ثواب پانے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں. حاضرین گرامی قدر، آج ہم جب یہاں اکٹھا ہوئے ہیں، ایک طرف ہم نے اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کر کے اللہ تعالی کے انعام کی آرزو اور امید اپنے دل میں پالی ہوئی ہے، اور دوسری طرف مشکلات کا ایک دور ہم دیکھتے آئے ہیں اور اسی دور سے گزرتے جا رہے ہیں. بیماری اور وبا کی شدت کی وجہ سے صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کی زندگی سے چین و سکون رخصت ہو چکا ہے. کتنے گھر ہیں جن گھروں میں آج بھی اس وقت بھی بیمار ہیں، اور کتنے ایسے گھر ہیں کہ کل رات انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو کی تدفین کی ہے، وہ اپنے رشتہ داروں کو دفن کر کے فارغ ہوئے. بڑا مشکل وقت ہے، بڑا مشکل دور ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی کے اس وعدے کو یاد رکھیے کہ مصیبتیں جب آتی ہیں اور بندہ صبر کرتا ہے تو یہ مصیبت بھی بندے کے لیے اجر بنا دی جاتی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، عجبا لامر المؤمن، مومن کا معاملہ بھی بڑا عجیب و غریب ہے. ان امرہ کلہ لہ خیر، اس کے ساتھ جو بھی ہوتا ہے اس کے حق میں اچھا ہی ہوتا ہے. پھر اللہ کے نبی نے وضاحت فرمائی، اگر اچھا ہوتا ہے تو وہ شکر گزار بنتا ہے، تو پہلے اچھائی ملی پھر شکر گزار بنا، اس کے حق میں اچھا ہی ہوا. اور اگر کسی کے ساتھ کوئی برا ہوتا ہے، نقصان ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، پریشانی آتی ہے، آزمائش آتی ہے،
तो वो सब्र करता है। अल्लाह ताला के पास सब्र के नतीजे में ये आजमाइश भी इनाम दिलाने वाली बन जाती है, अजर दिलाने वाली बन जाती है। आज इन हालात में हम और आपको इस हदीस को याद रखकर मुसीबत का मुकाबला करना है, अल्लाह ताला की रजा और खुशनुदी हासिल करना है। और आज यकीनन हम और आप यहां इकट्ठा हैं या अपने अपने घरों में इबादत कर रहे हैं, तो अल्लाह तबारक व ताला के पास अपनी दुआओं की कबूलियत के दोहरे यकीन के साथ हमें दुआ करने की जरूरत है। हमने टूटी फूटी इबादतें भी की हैं और अल्लाह ताला की तरफ से आई हुई आजमाइशों में हम अल्लाह ताला के शिकायत न करके, अल्लाह से नाराज ना होकर साबित कदमी का मुजाहरा कर रहे हैं। और वो रब जब कदरदान है तो हमारी दुआ जरूर सुनेगा, वो रब बड़ा कदरदान है, वो हमारी दुआ जरूर सुनेगा। शर्त यह है कि उसी तड़प के साथ हम दुआ करें, उसी इखलास के साथ दुआ करें। दुआ किस चीज की करें? अपने नेक अमल की कबूलियत की करें, अपनी आखिरत की कामयाबी की दुआ करें, खुद के और अपनी आगे आने वाली नस्लों के दीन और ईमान की हिफाजत की दुआ करें कि असल सरमाया तो हमारा यही है। और साथ में इस वक्त पूरी दुनिया जिस मुश्कश्मकश से गुजर रही है, ये जो वबा है, ये जो परेशानी है, आप और मैं हाथ उठा के गिड़गिड़ा के दुआ करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला एक मरतबा अल्लाह ताला फैसला कर दे, दिनों में अल्लाह तबारक व तआला, लम्हा में अल्लाह तबारक व तआला इस वबा का खातिमा कर सकता है। ये हमारी और आपकी बदामालियां, ये हमारे और आपके गुनाह, ये दुनिया वालों की सरकशियां, ये अल्लाह ताला से बगावत है, ये ईमान वालों से दुनिया वालों की नफरतें और दुश्मनियां हैं जो अल्लाह ताला के अजाब की शक्ल में, कहर की शक्ल में यूं दुनिया पे बरस रही है। एक मरतबा सच्चे दिल से अल्लाह ताला के सामने गिड़गिड़ाकर सच्ची तौबा हम करेंगे, यकीन माने अल्लाह ताला बंदों को जानता है, बंदों के कमजोरी को जानता है, वो ये जानता है कि ये बंदे बड़े कमजोर हैं, इसीलिए अल्लाह ताला ने नेकियों के कबूल करने के मामले में बड़ी फराख दिली, बड़ी ही कुशादगी का ऐलान फरमाया है। अल्लाह तबारक व ताला ने बड़ी कदरदानी का वादा फरमाया। हाजीन गिरामी, इस ईद की मुनासिबत से एक पैगाम आज आपको मैं ये भी देना चाहता हूं। याद रखिए, इस दुनिया के अंदर हिदायत हर इंसान को दो दर्जों में जाकर मिलती है। हिदायत के दो दर्जे होते हैं, हिदायत के दो मुकाम होते हैं। पहला मुकाम हिदायत की पहचान का होता है, उसको हिदायत व बयान इन व इरशाद कहा जाता है कि अल्लाह ताला की तरफ से बंदे को हक और बातिल की तमीज मिलती है, उसे तौहीद और शिर्क समझ में आता है, सुन्नत और बिदअत समझ में आती है, गुनाह और नेकी समझ में आती है, अच्छी और बुरी बात समझ में आती है। यहां तक कुरान का काम है, इन हादल कुरान यहदी लिल्लती ही अकवम, यह कुरान वो रास्ता बताता है जो सबसे अच्छा है। यहां तक नबी का काम होता है, वह इन्नक लतहदी इला सिरात मुस्तकीम, अल्लाह के नबी आप सिरात मुस्तकीम की रहनुमाई करते हैं, सीधा रास्ता आप बतलाते हैं। यहां तक किसी आलिम का काम होता है कि वह किताब और सुन्नत की तालीमात आप तक पहुंचाता है। लेकिन याद रखना, असल हिदायत, हकीकी हिदायत इसके बाद मिलती है, जिसे हम और आप तौफीक कहते हैं। आज दुनिया के अंदर बहुत सारे लोगों ने हक की पहचान को ही हिदायत समझ लिया है, जबकि हक की पहचान काफिरों में से भी बहुत सारों को है, गुमराहों में से भी बहुत सारों को है। असल हिदायत यह है कि हक की पहचान के साथ हक को अपनाने, हक पे चलने की तौफीक अल्लाह ताला की तरफ से मुझको और आपको मिल जाए। और यह तौफीक, यह हिदायत मिलने के लिए जरूरी होता है कि हम और आप उस हिदायत को जो हमें मिलती है, जो पहचान मिलती है, उसे लपक कर अपनाएं, किसी चीज को रुकावट बनने ना दे, ना खानदान कबीला, ना दुनिया का कोई मफाद, ना दुनिया के किसी नुकसान का डर, ना दुनिया की कोई चीज, अल्लाह की तरफ से मिलने वाली ये जो दौलत है, सच्चाई की पहचान है, हक की पहचान है, इसे कबूल करने वाले बनो। आज इस वक्त हमें जिस पहलू में इस्लाह की जरूरत है, एक बहुत बड़ा मैदान यही है कि आज दुनिया में एक बड़ी तादाद ऐसी है जो तौहीद और सुन्नत के फर्क को पहचान, जो तौहीद और शिर्क के फर्क को पहचानती है, सुन्नत और बिदअत के फर्क को पहचानती है, नेकी और गुनाह के फर्क को पहचानती है, लेकिन शिर्क छोड़ के तौहीद अपनाने के लिए तैयार नहीं, बिदअत छोड़ के सुन्नत अपनाने के लिए तैयार नहीं, गुनाहों को छोड़ करने की या करने के लिए तैयार नहीं, अल्लाह की नाफरमानी छोड़ के फरमा बरदार बनने के लिए तैयार नहीं। कभी दुनिया हमें गुमराह करती है, कभी हमारा नफ्स हमें गुमराह करता है, कभी शैतान हमें गुमराह करता है, कभी हम और आप अपने आप के गुलाम होते हैं, कभी दुनिया के दस्तूरों के गुलाम होते हैं। गुलामी सबकी छोड़कर अल्लाह के गुलाम बन जाओ, अल्लाह ताला सारी दुनिया की मुसीबतों का हल तुम
तुम्हें अता करेगा। यह अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वादा है कि जो लोग ईमान लाए, मन अमिला सालिहम मिन ذكرٍ أو أنثى وهو مؤمن, ईमान लाने के बाद अमल सालेह करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला आखिरत से पहले दुनिया अच्छी देगा, यह अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। हाजीन गिरामी कदर, मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आप सभी हजरात को जो बातें आज आपके सामने रखी हैं इनको जहन में रखकर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और एक बात और कहना चाहता हूं, इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जमाने से जिस जगह पे मुसलमान सताए जाते रहे हैं, फलस्तीन के मुसलमानों पे जो कैफियत गुजर रही है उसको याद रखें, जालिमों ने तारीख को फिर से दोहराया है। इस मुकद्दस महीने में मुसलमानों पर आज हमारे घरों में बीमारी का डर है लेकिन फिर भी सलामती है। आज उनके घरों में सूरत हाल यह है कि उनके घरों में आज लाशें हैं, आज उनके घरों के अंदर यह सूरत हाल है कि एक मुसलमान अपनी जगह के लिए, अपने मुकाम के लिए, अपने हक को बचाने के लिए आवाज उठा रहा है तो फिर उस पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। ऐसे मौके पे हम यहां बैठकर क्या कर सकते हैं? सबसे बड़ा काम हम कर सकते हैं और वो सबसे बड़ा काम है दुआ हम करें, अल्लाह के सामने हाथ उठाएं, गिड़गिड़ाएं, अल्लाह ताला के सामने हाथ उठाकर दुआ करें। और उसके साथ अगर हमारी आवाज ऐसे किसी जिम्मेदार तक पहुंच सकती है जो जिम्मेदार इस जुल्म को रोकने में अपना किरदार अदा कर सकता है तो उस जिम्मेदार तक अपनी आवाज सही तरीके से पहुंचाने की कोशिश करें। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला हम और आपकी हर छोटी बड़ी इबादत को कबूल फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला हमारे हाल पर रहम फरमाए, बीमारी का खातिमा फरमाए, जो बीमार है उनको शिफा अता फरमाए, जो इंतकाल कर गए अल्लाह ताला इस बीमारी को उनके तमाम गुनाहों का कफारा बनाकर उनको जन्नत नसीब फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला जो कर्जदार है उनके कर्ज की अदायगी की सूरत पैदा फरमाए, जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, जो भटके हुए हैं उन्हें राह हिदायत अता फरमाए, और जो लोग किसी भी हैसियत से परेशान है उनकी परेशानियों को अल्लाह ताला दूर फरमाए, दुनिया में सुकून की जिंदगी नसीब फरमाए, ईमान की मौत सबको नसीब फरमाए, और अल्लाह तबारक व तआला जब अपने पास बुलाए तो सबको ईमान की हालत में बुलाए। अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको एक दूसरे के साथ उल्फत और मोहब्बत के साथ रहने की तौफीक अता फरमाए, एक दूसरे के रिश्ते नाते के हुकूक को पहचानने की तौफीक अता फरमाए, एक मुसलमान को दूसरे मुसलमान का गमखार बनकर जीने की तौफीक अता फरमाए, इस मुल्क के अंदर मुसलमानों के दीन की, ईमान की, इज्जत आबरू की, उनके जानो माल की हिफाजत फरमाए, और दुनिया के हर पे में अल्लाह तबारक व तआला इस्लाम को गलबा नसीब करे, इस्लाम पर अमल पैरा होने वालों के लिए अल्लाह ताला आसानियां पैदा फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला दीन से मोहब्बत सबके दिल में पैदा फरमाए, दीन के लिए कुर्बानी देने, दीन के लिए मेहनत करने के अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।